चाइना में चलने वाली 3 ऐसी यूनिक ट्रेन्स जो पूरी दुनिया में सिर्फ चाइना में ही चलती हैं। सबसे पहले नंबर पर आती है स्काई ट्रेन, जो चाइना के वुहान शहर में चलती है और ये ट्रेन सीधी नहीं बल्कि उल्टा लटक के चलती है। इसके फर्श पर शीशे लगाए गए हैं जिससे अंदर बैठे लोगों का सफर काफी रोमांचक हो जाता है। दूसरे नंबर पर है चाइना की ऑटोनोमस मेट्रो ट्रेन। इसे दुनिया की सबसे छोटी ट्रेन भी कहा जाता है क्योंकि इसमें छोटे छोटे 2 ही डिब्बे लगे हुए हैं। ये ट्रेन चलते हुए किसी कीड़े की तरह दिखाई देती है, इसलिए इसे वॉर्म ट्रेन भी कहते हैं। तीसरे नंबर पर आती है लाइट मोनोरेल, जो चाइना के चोकिंग शहर में लोगों के सर के ऊपर से निकलती है। क्योंकि चाइना के चोकिंग शहर में जगह कम होने की वजह से इसे घर, बिल्डिंग और रेस्टोरेंट के बीच में से निकालना पड़ा।